हेलो वीवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या आपको भी बदलते मौसम की वजह से सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में खिच खिच, कफ जमना, ये सब बीमारी आपको भी आते हैं? तो आ जाइए, आज मैं आप लोगों को सारा ये बीमारी दूर करने का नुस्खा शेयर करूंगी। तो आप लोगों को तो ये पौधा देख के पता चल ही गए होंगे कि ये किस चीज़ का पौधा है। जी हाँ, ये है तुलसी का पौधा और इसको इंग्लिश में बेसिल लिव्स कहते हैं। ओके, और ये मेरे घर का गार्डन में ही है। तो हम लोग को चाहिए 7 तुलसी का पत्ते। तो देख सकते हैं मेरे खेत में ही टर्मरिक का प्लांट लगाया हुआ है, मेरे मम्मी पापा ने लगाया है। तो देख सकते हैं टर्मरिक का प्लांट ऐसा होता है, लीफ ऐसा होता है। जिसे नहीं देखा है तो देख लीजिए। और अभी मैं इधर से ही टर्मरिक हार्वेस्टिंग करूँगी। तो देख सकते हैं मैं लकड़ी की हेल्प से इसको खोदूंगी और टर्मरिक निकालूंगी जो मुझे चाहिए काढ़ा बनाने के लिए। तो नेचुरल टर्मरिक से ही मैं काढ़ा बना रही हूँ। तो इसको जल्दी जल्दी निकालूंगी। टूट गया ये टूट गया है क्योंकि ये अभी अभी लगाया है। तो इसमें ज़्यादा टर्मरिक नहीं आया है, थोड़ा सा ही है, ज़्यादा नहीं है। देख सकते हो अंदर में थोड़ा सा बचा हुआ है, टूट गया है थोड़ा सा, उसको भी मुझे निकालना है। तो मैं वो इसे भी जल्दी जल्दी निकालूंगी। फिर निकालने के बाद का आपको दिखाऊंगी कि टर्मरिक कितना निकला है, क्योंकि ये ज़्यादा नहीं हुआ है, 2 महीने हुआ है टर्मरिक लगाया हुआ। तो इसीलिए ज़्यादा नहीं आया है टर्मरिक, तो थोड़ा सा ही है। फिर भी मुझे चल जाएगा, अभी काढ़ा बनाने के लिए हो जाएगा। देख सकते हो मैंने निकाल लिया है। जो छोटा सा वो टूट गया था उसे भी निकाल लिया है। और देख लीजिए छोटा सा ही है। देख सकते मेरे नाखून का बेहाल हो गया है। देख सकते हैं, अभी उसको भी निकालेंगे काट के, ठीक है। और ये देख सकते हैं इसमें इधर धूप बहुत लगा है, बहुत धूप है। तो ये जैसे कि ये देख सकती हो, ये है कोदो, इसको नेपाली में कोदो बोलते हैं। तो देख सकते हैं मेरा सारा इंग्रेडिएंट्स रेडी हो चुका है। अभी मैं आपको एक एक करके नाम बताऊंगी। ये है कुटा हुआ काली मिर्च, ये है अदरक, और ये है तुलसी के पत्ते, और ये कच्चा हल्दी जो मैंने खेत से निकाला अभी, और ये है दालचीनी, इसका मैं आधा ही लगाऊंगी, और ये है जीरा, और ये हनी, और ये है वाटर। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको गैस ऑन करना है और कोई भी एक क्लीन बर्तन हमको चाहिए। और अभी मैं वो नॉर्मल वाटर 1 गिलास ऐड कर रही हूँ, और आपको कितना कप काढ़ा चाहिए उतना कप आप वाटर डाल सकते हो। और सबसे पहले मैं तुलसी के पत्ते लगा रही हूँ। उसके बाद में अदरक को अच्छे से कूट लेंगे और उस अदरक को भी वाटर में ऐड कर लेंगे। देख सकते हो मैं अच्छे से कूट रही हूँ। अदरक भी हो गया। उसके बाद में हम लोग लेंगे दालचीनी पूरा यूज़ नहीं कर रही हूँ, आधा ही यूज़ कर रही हूँ। पूरा लगाएंगे तो ज़्यादा वो मीठा हो जाएगा, तो आधा ही यूज़ कर रही हूँ। देख सकते हो दालचीनी भी हो गया। और मैं कच्चा हल्दी ऐड कर रही हूँ, और कच्चा हल्दी भी अच्छे से कूट के लगाएंगे। ज़्यादा छोटा छोटा नहीं करने से भी हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा कूट के हो जाएगा। उसके बाद में ये है जीरा और काली मिर्च का पाउडर, ये ऐड करेंगे। उसके बाद में मैंने थोड़ा सा वाटर ऐड कर लिया है। तो इसको अच्छे से बॉईल करेंगे, फूटने देंगे। बहुत ज़्यादा फूट रहा है, अच्छे से कलर अच्छे से आ गया, देख सकते हो। और हम लोग को गैस का फ्लेम को कम करेंगे और 5 मिनट्स के लिए ऐसे ही बॉईल होने देना है, गैस का फ्लेम को कम करके। उसके बाद मैं थोड़ा सा हनी ऐड कर रही हूँ मीठा के नाम में, क्योंकि काढ़ा काढ़ा बोलने से काढ़ा जैसे ही होता है, तो हनी लगाएंगे तो थोड़ा स्वीट स्वीट होता है, इसलिए मैं हनी ऐड कर रही हूँ। आप लोग भी कर सकते हो हनी ऐड। अब बच्चे लोग के लिए आप बना रहे हो, तो छोटे बच्चे के लिए काढ़ा बना रहे हो, तो आप उसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हो हनी की जगह में।
देख सकते हो अच्छे से पक गया, अच्छे से बॉईल हो गया, कलर भी अच्छे से आ गया। अब हमको गैस को ऑफ कर देना है। उसके बाद में एक क्लीन बॉल लेना है, उसमें हम छन्नी के हेल्प से काढ़े को छान लेंगे। देख सकते हो बहुत ही सुंदर कलर है, कलर बहुत सुंदर आया है इसका, देख सकते हो। और फिर हम इसको ग्लास में डालेंगे और ग्लास में लगा के अच्छे से आराम से बैठ के सिप सिप करके पियेंगे। ओके, चलो मैं आपको पी के भी दिखाती हूँ। देख सकते हो काढ़ा तो काढ़ा जैसा ही हुआ है, अच्छा हुआ है। मेरे गले में कितना 3-4 दिन से खांसी था, जुकाम था, तो अभी मैं काढ़ा पी रही हूँ। इतना बाहर में देख सकते, बाहर में इतना धूप है, देखो बाहर में इतना धूप है, देख सकते हो। इतना धूप में भी मैं गले में एक स्कार्फ लगा के और इतना हॉट काढ़ा पी रही हूँ। तो इसका दर्द तो मुझे ही पता है। तो जिसको जुकाम लगा है, गर्मी में खांसी लगते, उनको ही पता होगा कि खांसी लगने से आप कोल्ड वाटर नहीं पी सकते, फ्रिज का वाटर नहीं पी सकते हो। इतना जब खांसी लगते ना, तब गर्मी में खांसी लगने के टाइम में बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीना पसंद आता है और आइसक्रीम खाना अच्छा लगता है। बट आपको कुछ भी नहीं खा सकते हो, गले में स्कार्फ लगा के आराम से काढ़ा, हॉट काढ़ा पीते बैठना है। तो अभी मैं वही परिस्थिति से गुजर रही हूँ, देख सकते हो। इतना गर्मी है, पसीना इतना आ रहा है, फिर भी काढ़ा पीना ही है। एक भी काढ़ा को नहीं फेंकना है, वेस्ट नहीं करना है। ओके, देख सकते हो बहुत ही गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और देख सकते हो मेरा आइस भी थोड़ा सा फूल गया है ज़्यादा खांसने की वजह से। रात भर में खांसी, रात भर आता है, खांसी आता है, वो कॉफ नहीं निकलते। मेडिसिन इतना यूज़ किया मैंने, मेडिसिन भी खाया, सिरप खाया, मेडिसिन टैबलेट लिया, बट कुछ भी नहीं हुआ। और इसके वजह से आज मैं काढ़ा बना के पी रही हूँ। तो ऐसे मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर लीजिए, ताकि आपके फ्रेंड्स और फैमिली को ये बीमारी आ ना सके। और जी हाँ, कमेंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जैसे मेरे लिए आप लोग बहुत इंपॉर्टेंट, ऐसे आप लोग का कमेंट्स भी मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट्स करके मुझे बता दीजिएगा। और जी हाँ, आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोज़। तो देख सकते हैं आप लोगों के साथ में बातें करते करते मेरा काढ़ा भी फिनिश्ड हो गया, देख सकते हैं। तो थैंक यू सो मच मेरे वीडियोस को एंड तक देखने के लिए, दिल से धन्यवाद। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।